نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثة وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو سیرت نبوی کے درس میں بات آپ کے سامنے یہاں تک آئی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی ابتدائی چیزیں اور جو بشارتیں تھیں اور قوم یہود کا دوسری قوموں کا ایک نبی کے انتظار میں ہونا یہ ساری باتیں آپ کے سامنے اس سے پہلے والے درس میں آ چکی تھیں اور آج کے درس کے لیے یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ جب آپ نبی بنائے گئے تو نبی بنائے جانے کے بعد سے اب آپ کی سیرت اور آپ کی زندگی آپ کے سامنے پیش کی جائے گی آپ لوگوں کے سامنے پیش کی جائے گی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہی اہم حصہ ہے نبوت سے پہلے کی زندگی اگرچہ کہ آپ کی یہ زندگی بھی ہر طرح سے شرک سے کفر سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے کبیرہ گناہوں سے محفوظ رہی ہے لیکن نبوت سے پہلے کی زندگی ہمارے لیے کوئی نمونہ اور دلیل نہیں بنتی ہے نبی بنائے جانے کے بعد کی جو زندگی ہے وہی اصل ہمارے لیے نمونہ ہے اور یہی سیرت ہمارے لیے مشعل راہ بن سکتی ہے یعنی ہمارے راستے کے لیے روشنی کا کام دے گی کہ اسی کی روشنی میں ہم اپنی زندگی کو بھی سنوار سکتے ہیں جو ہے تو آج آپ کے سامنے نبوت کا یہ حصہ شروع کیا جائے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلی وحی آنے سے پہلے آپ کو سچے خواب نظر آتے تھے اس سلسلے میں صحیح احادیث میں روایات آئی ہوئی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب نظر آتے تھے فَكَانَ لَا يَرَى رُؤْيَا آپ کوئی خواب نہیں دیکھتے مگر یہ کہ اس کی تعبیر آپ کو نظر آ جاتی تھی جیسے صبح کے وقت روشنی آتی ہے ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے خواب کی تعبیر سامنے نظر آ جاتی کیونکہ یہ خواب بالکل سچے ہوتے تھے اور اسی لیے یہ بات ہے کہ سچے خواب نبوت کا کتنا 46واں حصہ ہے 46واں حصہ ہے یعنی 46 میں سے ایک جو ہے یہ سچے خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے یہ بات آپ نے بارہا سنی ہوگی آپ کو اگر کوئی سچا خواب نظر آ جائے تو یہ نہ سمجھئے کہ آپ کہ اندر 46 حصے کی نبوت آ گئی ہے اب آپ بھی دعویٰ کر سکتے ہیں کہ میں بھی ایک نبی ہوں کہ 46 مرتبہ ایسے ہی خواب دیکھ لیا تو اب پورے نبی ہو گئے اس کے بعد نبی ہونے کا دعویٰ کر لیا یہ مطلب نہیں ہے اس کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی جو عمر ہے کتنی ہے 23 سال ہے پوری عمر
23 साल है रिसालत की, यानी रसूल बनाए जाने के बाद की जो उम्र है वो पूरी उम्र 23 साल, 23 जो है ईयर्स, 23 साल पूरी उम्र है आपकी। इस 23 साल में 6 महीने आपको सच्चे ख्वाब नजर आते थे जहां से नबुवत की शुरुआत होती है। अगर आप ये 6 महीना देखेंगे, 6 महीना हाफ ईयर होता है, तो हाफ ईयर की निस्बत होती है 23 में 46। आप हिसाब करके देखें तो उतना ही आएगा मेरे ख्याल में, तकसीम करेंगे तो उतना ही आएगा या नहीं, बोलिए, कोई शुभा तो नहीं है। 6 महीना ये हाफ ईयर है। अगर आप तकसीम करेंगे पूरी 23 इयर्स को, तकसीम करेंगे आप 1.2 से, 1/2 कहते हैं हम इसको, आधा जो है या हाफ जो भी कह लीजिए, इसे तकसीम करेंगे तो कितना आएगा बोलिए। हिसाब में ऐसे ही करते हैं नहीं, कितना आएगा 46। यही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन पूरी नबुवत में ये सच्चे ख्वाब की निस्बत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत में ये निस्बत है। समझ में आ गई निस्बत ये कि सच्चे ख्वाब ये नबुवत का 46वां हिस्सा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी नबुवत में जो सच्चे ख्वाब नजर आए हैं ये पीरियड कितना होता है, 46वां हिस्सा होता है। जब आप आपकी नबुवत से पूरा हिसाब लगाएंगे उसका तो 46 यही उसका हिस्सा बनता है जो है। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत में आज जो सच्चे ख्वाब हैं ये उसका हिस्सा कितना बनता है, 46 बनता है। क्योंकि 23 इयर्स तो आपकी पूरी नबुवत की उम्र है, ये पहली बात थी। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा कब हुए थे, किस महीने में, मतलब ये है हाँ रबीउल अव्वल, इसमें तो कोई मसला नहीं, रबीउल अव्वल में पैदा हुए हैं। अब जोड़ लीजिए, आपकी पैदाइश रबीउल अव्वल में हुई है, यौमुल इस्नैन यानी मंडे को, पीर को आप पैदा भी हुए थे और पीर ही को आप नबी भी बनाए गए थे। रबीउल अव्वल पहली वही जो आई है आप पर गारे हिरा में, पहली वही जो आई है वो किस महीने में, हाँ रमजान के महीने में। पहली वही रमजान के महीने में आई है और 40 साल की उम्र आपको की किस महीने में होती है, रबीउल अव्वल के महीने में होती है। 40 साल की उम्र के बाद आपको सच्चे ख्वाब नजर आने शुरू हो गए, यही आपकी नबुवत की शुरुआत थी। उसके बाद यह हुआ कि आप इसके बाद से जोड़ते जाएंगे तो रबीउल अव्वल के बाद रबीउल थानी, जुमादा उला, जुमादा अस्सानी, रजब, शाबान के बाद रमजान आएगा। कितने महीने होंगे, 6 महीने होंगे आपके। ये 6 महीने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चे ख्वाब नजर आते थे पहली वही आने से पहले, और ये सच्चे ख्वाब भी आपकी नबुवत का एक हिस्सा थे। और ये कौन सा हिस्सा था, 46वां हिस्सा था आपकी रिसालत की जिंदगी का, ये 46वां हिस्सा था। ये मसला मेरे ख्याल में आपको समझ में आ गया होगा कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत की शुरुआत है। नबुवत की शुरुआत हुई थी सच्चे ख्वाब से, जिसको आपकी बीवी अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने बयान फरमाया है, और ये रिवायत सही बुखारी में मौजूद है कि आपकी नबुवत, हाँ नबी बनाए जाने से पहले आपको बिल्कुल सच्चे ख्वाब नजर आते थे। उसी वक्त आपको एक दूसरी चीज भी महबूब हो गई थी,
यानी आपको पसंद हो गई थी वो चीज, वो है अकेले रहना। इसको अरबी में कहते हैं खलवत। खलवत यानी अकेले रहना, कोई डिस्टरबेंस नहीं होना चाहिए, कोई आसपास नहीं होना चाहिए, बिल्कुल अकेले रहेंगे। आपको ये चीज भी पसंद हो गई थी, इसके बारे में भी आपके बारे में ये बयान किया गया। सही बुखारी की रिवायत में ये बात है कि वहुब्बिब इलैहिल खलाउ फकान यखलु बिगारे हेरा। आपको तन्हाई पसंद हो गई थी उस वक्त, और तन्हाई आप कहाँ इख्तियार करते थे? गारे हिरा में जा करके इख्तियार किया करते थे। तन्हाई आपकी गारे हिरा में होती थी। अपनी बीवी से आप तोशा ले लेते थे खाने का, चंद दिनों का, और यही तोशा ले करके आप चले जाते थे गारे हिरा में, और गारे हिरा में जा करके आप वहाँ चंद दिन रहा करते थे। जब तोशा ख़त्म हो जाता फिर आते, फिर तोशा ले करके वहाँ आप चले जाया करते थे। आपको तन्हाई पसंद हो गई थी। उसके बारे में बाज़ अहले इल्म ने ये बात लिखी है कि ये गारे हिरा कर जाएंगे मक्के में, वो पहाड़ी, पहाड़ी के ऊपर जो है वो गार है, ये गार जिसे क्यों बोलते हैं, तो ये गार वो पहाड़ी के ऊपर चढ़ करके उस अंदर जो पहाड़ के अंदर रास्ता होता है उसी को गार बोला जाता है। अगर कोई चढ़ना चाहे उस पर तो बड़ी मुश्किल से चढ़ेगा, आसान नहीं है चढ़ना, और वो भी आधा घंटा उससे ज़्यादा जो है चढ़ने में उसको लग जाएगा पहाड़ पर जो है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते थे और जा करके उस पहाड़ पर गार में तन्हाई में आप रहते थे वहाँ पर, और ये तन्हाई आपको पसंद हो गई थी। ये रिवायतें मौजूद हैं और बिल्कुल सही रिवायतें हैं, क्योंकि ये सही बुखारी की रिवायत है और उसकी सेहत के बारे में कोई कलाम नहीं। गारे हिरा में ही आप जा करके रहते थे, उसी वक्त आपके ऊपर पहली वही आई थी। उम्र अभी भी 40 साल ही है, क्योंकि अभी 41 साल मुकम्मल नहीं हुआ है। 40 साल तो वही रबीउल अव्वल के महीने में हो गया था मुकम्मल, उसके बाद रमज़ान का महीना आया। अभी आप अपनी उम्र के 41वें साल ही में थे कि पहली वही आपके ऊपर गारे हिरा में आई। हत्ता फजअहुल हक्कु वहुवा फी गारे हिरा। सही बुखारी की रवायत में ये अल्फाज हैं कि हत्ता फजअहुल हक्कु वहुवा फी गारे हिरा, यहाँ तक कि आपके पास अचानक पहली वही आई जिसे हक कहा गया, क्योंकि ये वही हक है। पहली वही आई, उस वक्त आप गारे हिरा में ही मौजूद थे, फरिश्ता आपके पास आया। ये पहली वही आने की असल तमहीद है। गारे हिरा में आप क्यों जानते थे जाते थे, उसके लिए लोग काफी हिकमतें बयान करते हैं, लेकिन उसके बारे में मैं ये समझता हूं कि पहली वही आने के लिए ये क्या है, तमहीद है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जहन उसके लिए तैयार किया जा रहा था, और जब वही आए तो आप ऐसी हालत में होने चाहिए कि आपके आसपास कोई ना हो, वरना रसूल को तो जिब्रील अलैहिस्सलाम नज़र आ जाते थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो नज़र आते थे, दूसरों को नहीं। कितनी मर्तबा हुआ आपके कमरे में आए तो आप तो देखते हैं, लेकिन अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नहीं देखती। जब फरिश्ता इंसानी शक्ल में आएगा तभी आम इंसान देख सकते हैं, वरना फरिश्ते को आम इंसान नहीं देख सकते। अगर यहाँ मजलिस में बैठे हुए हो, बाद में तो वही आती थी, सहाबा जानते थे, आप मजलिस में होते वही आती थी, वो मसला दूसरा था, लेकिन पहली पहली वही जब आई है तो उसके लिए ज़रूरी ये था कि आप कहीं अकेले हो, आपके आसपास कोई ना हो, क्योंकि जो कैफियत है वो कैफियत, अगर उस कैफियत के साथ कोई देखेगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो पहले क्या खिताब देगा,
बोलिए। हाँ समझ सकते हैं ना आप जो है, क्योंकि आपको नजर आ रहे हैं वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्ता, दूसरों को तो नजर नहीं आएंगे, और आपसे बात हो रही है, आप उनका जवाब दे रहे हैं, आपसे कहा जा रहा है आप पढ़िए, और आप कह रहे हैं मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं। लोग क्या कहते हैं कि जो ये किससे बात कर रहा है आदमी, लगता है इसके ऊपर कुछ असर हो गया है। वो मक्के के कुफार मुशरिकीन जो कहते थे, बाद में वही बात सब लोग कहना शुरू करते। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तन्हाई पसंद हो गई थी, और ये तन्हाई जो आपने गुजारी ये असल तमहीद है उस पहली वही के लिए जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली थी, उसके लिए सब की सब तमहीद थी। वरना ये भी बात कही जाती है कि ये उस जमाने में दीन इब्राहिम का जो बकिया हिस्सा रह गया था मक्के के लोगों में, जैसे वो उमरा करते थे, अल्लाह के घर का तवाफ करते थे, सही करते थे, हज करते थे, उसमें भी कुछ खराबियां तो आ गई थी, लेकिन ये दीन इब्राहिम का ही एक हिस्सा था। तो बाज़ लोग ये कहते हैं कि दीन इब्राहिम का ही एक हिस्सा था कि तन्हाई में जा कर के आदमी अल्लाह की इबादत करता था, और वही इबादत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में जा कर के किया करते थे। लेकिन मैंने आपके सामने एक बात और भी जिक्र की है, वो क्या है कि जिस वक्त पहली वही आनी है आपको तन्हाई होनी चाहिए, उस वक्त तन्हाई में आपको होना चाहिए पहली वही के इस्तकबाल के लिए। पहली वही के वक्त और क्या कैफियत हुई उसकी, पहले मैं आपके सामने एक बात और पेश कर दूं उसके बारे में। उमर के बारे में एक रिवायत और भी है जिसमें ये जिक्र किया गया है कि आपकी उम्र 43 साल थी, यानी 43, 40 पर 3। जिस वक्त आपको नबी बनाया गया आपकी उम्र 43 साल यानी 40 पर 3 साल आपकी उम्र थी, ये भी बाज रिवायतों में जिक्र है। बाज ताबईन इसके कायल भी रहे हैं, जिसमें सईद इब्ने मुसैयब बड़ा मशहूर नाम है, सईद इब्ने मुसैयब का ताबईन में आप जानते हैं उनको सैयदुत ताबईन कहा जाता है, यानी ताबईन के सरदार सईद इब्ने मुसैयब ये कहते थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो नबी बनाया गया पहली वही आई वो 43 साल की उम्र में, यानी 40 पर 3 साल की उम्र में आपके पास वही आई। लेकिन ये एक शाज कौल कहते हैं मुहद्दिसीन इसको, और एक शाज रिवायत है, ये सही रिवायत जो सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है, वो रिवायत यही है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल थी जब आपके ऊपर पहली वही आई। आप गारे हिरा में थे और उसी दौरान जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपके पास तशरीफ ले आए, पहली वही लेकर अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से हम इंसानों के लिए पहला पैगाम लेकर के, पहला मैसेज कह लीजिए लेकर के जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आने के बाद थोड़ी देर के लिए आप सोचिए खुद भी कि आप बिल्कुल तन्हा हैं और मक्के की आबादी से दूर हैं, वो भी पहाड़ पर, पहाड़ के एक गार में, एक केव में, गार में जो है आपको सोचते ही पहले पसीना आ जाएगा कि अगर अकेले दिन में भी वहाँ जाना पड़ जाए तो 10 मरतबा सोचेंगे कि यहाँ ठहरे या जल्दी से भाग लें। आप जाते थे रहते थे, आपको एक आदत तो पड़ गई थी, कोई मसला नहीं था उसका, लेकिन ऐसी ही जगह में कोई ऐसा शख्स नजर आ जाए जो जो इंसान ना हो,
कोई दूसरा इंसान नजर आ जाए तो चलो एक और भाई आ गए, तन्हाई जो है वो नहीं रह गई है, तो थोड़ा बहुत जो डर रहा होगा वो डर खत्म हो जाए। लेकिन ऐसी कोई चीज नजर आ जाए जो इंसान नहीं है, थोड़ी देर के लिए आदमी वैसे ही परेशान हो जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही आई तो उस वही के बाद आप काफी परेशान हो गए थे, उसका तज़किरा आगे चल करके आपके सामने आएगा कि कैसे आप परेशानी के आलम में खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास गए थे। लेकिन उससे पहले हम ये चाहते हैं कि कुछ चीज़ें आपके सामने जो है वाज़ेह कर दें। बहुत सारी मज़ाहिब में उनके जो बड़े लोग उस मज़हब के ताल्लुक़ से माने जाते हैं उनके बारे में आप पढ़ेंगे तो ये मिलेगा आपको कि वो लोग दुनिया की आबादी छोड़ करके कहीं जंगल में चले गए और जंगल में दरख्त के नीचे बैठे हुए थे तो उनको ज्ञान हुआ। हिंदी में कहते हैं उसको ज्ञान हुआ। जो कभी सुने होंगे आप लोग, मैं याद दिला रहा हूँ सिर्फ आपको, हिंदुस्तान के बाज मशहूर मजाहिब के हाँ जो लोग हैं उनके जो भी जिनकी वो पूजा करते हैं उनके बारे में तारीख में यही बात है कि ऐसे ही वो चले गए और उनको ज्ञान हुआ। वो बातें सूफिया वाली बातों से तो मिलती जुलती हैं लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही से बाज लोग उसका सिलसिला जोड़ने लगते हैं। इसीलिए हम तंबीह करना चाह रहे हैं कि इससे उसका कोई ताल्लुक कोई कनेक्शन नहीं है, कहीं आप ताल्लुक ना जोड़ना शुरू कर दें। ये एक तन्हाई पसंद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो गए थे और उस जमाने में जो इबादत के तरीका था जो हमने आपसे कहा कि दीन इब्राहिम का बकिया हिस्सा था, तन्हाई में जा कर के आप किसी ज्ञान की तलाश में नहीं गए थे बल्कि अल्लाह की इबादत करते थे और एक मौका था जो मुनासिब मौका था कि आपके ऊपर उस वक्त पहली वही नाजिल होती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही आई, आप गारे हिरा में थे, जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और आकर के उन्होंने कहना शुरू किया इकरा। क्या कहना शुरू किया? इकरा। वही पहली वही का पहला वर्ड क्या है? इकरा, पढ़िए। उर्दू में इसका माना होता है पढ़िए, इकरा। ये एक बड़ी अहम बात है पहली वही के ताल्लुक से और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नबी बनाए गए हैं उसके ताल्लुक से। और हमेशा इस बात को जहन में रखिए, इस्लाम कितनी अहमियत देता है पढ़ने पढ़ाने को, सीखने सिखाने को, उसका आपको इससे अंदाज़ा होगा कि मुसहफ के लिहाज से कुरान की सबसे पहली सूरा, पहली सूरा सूरतुल फातिहा, जिसकी अहमियत बहुत ज्यादा है, जिसके फजाइल बहुत ज्यादा है, जिसे हर नमाज में और हर नमाज की हर रकात में पढ़ना जरूरी करार दिया गया, ये सूरह फातिहा। जिब्रील अलैहिस्सलाम पहली वही में वो लेकर के नहीं आए। इस्लाम जिसमें इस बात को बड़ी अहमियत दी गई है कि जब कोई काम आप शुरू करें तो किसके नाम से? अल्लाह के नाम से शुरू करें, बिस्मिल्लाह। क्या कहें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान में भी हर सूरा के शुरू में है ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन जिब्रील अलैहिस्सलाम पहले बिस्मिल्लाह भी लेके नहीं आए थे, पहला वर्ड क्या था? इकरा था। और बिस्म रब्बिक ये उसके बाद है, उसमें लेकिन उसके बाद है।
रब के नाम से ही पढ़ना है, रब का नाम लेकर ही पढ़ना है। लेकिन जो पहला वर्ड लेकर के आए थे उस कौम के लिए, जो कौम पढ़ना लिखना नहीं जानती थी, उस कौम के लिए जिब्रील अलैहिस्सलाम पहली वही लेकर के आए। और पहली वही में पहला वर्ड जो लेकर के आए वो है इकरा, जो तीसवें पारे में है मुसहफ की तरतीब के लिहाज से। कुरान की न पहली सूरह है न पहली आयत है, बल्कि वो तीसवें पारे में है, लेकिन वो लेकर के आए थे। किस कौम के लिए लेके आए थे? जो कौम पढ़ना लिखना नहीं जानती थी। मैं इसको खास तरीके से बहुत जोर देकर के इसलिए बयान करता हूं कि ये एक मुसलमान की पहचान होनी चाहिए थी कि दुनिया का सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा इंसान यही मुसलमान हो, क्योंकि जो पहला पैगाम हमारे रब ने जो पहला पैगाम भेजा था, पहला मैसेज भेजा था, वो मैसेज क्या था? इकरा, पहले पढ़िए, उसके बाद। इसी पहली वही के ताल्लुक से ये बात भी जहन में रखिए कि जब ये पहली वही आई, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आके कहा इकरा पढ़िए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मा अना बेकारी, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं। आपने जवाब दिया कि मैं पढ़ा लिखा नहीं, मैं कैसे पढ़ूंगा, मैं पढ़ा लिखा नहीं। अगर मैं आप में से किसी से भी ये बात कहूं कि आप कहिए मैंने कबूल किया, तो आप क्या कहेंगे? कहो मैंने कबूल किया। आप में से कौन है जो ये नहीं कह सकते मैंने कबूल किया? क्या ये कहने के लिए आप में से कोई ये कहेगा मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, मैं कैसे करूंगा? हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह और बाज़ दूसरे लोगों ने ये बात लिखी है कि ये पहली वही है अल्लाह ताला की तरफ से जिब्रील अलैहिस्सलाम लिख करके लेके आए थे और वही पढ़ने के लिए कहा था। क्यों? क्योंकि अगर जबानी बात होती तो इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक, आप तो अरबी हैं, अरबी व फसीह अरबी जबान जानने वाले, हम तो एक बच्चे को भी कहेंगे कि इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक, तो ये नहीं कहेगा कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, बल्कि वो पढ़ेगा इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी, वो पढ़ना शुरू कर देगा जैसे हमको सुनेगा। और जो जबान जानता हो उसके लिए क्या मुश्किल है वो पढ़ देना वैसे। जैसे अभी मैंने आपको एक मिसाल दिया, वो मैंने इसलिए मिसाल दिया कि काजी साहब जब निकाह पढ़ाते हैं तो उससे कहते हैं कि कहो मैंने कबूल किया, तो कभी कभी पलट करके जो कहने वाला होता है वो भी कहता है कहो मैंने कबूल किया, वो समझता है पूरा कहना होता है जो। तो काजी साहब फिर कहते हैं कहो मत कहो, कहो मैंने कबूल किया, तो फिर कहता है कहो मत कहो, कहो मैंने कबूल किया। तो जैसे कह रहे हैं वैसे ही, एक तोते को भी सिखाया जाए तो कहते हैं तोता भी वैसे ही बोल देता, पैरट जो है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जवाब क्यों देते कि मैं पढ़ा लिखा नहीं, मैं पढ़ा हुआ आदमी नहीं हूं। आपने ये कहा, इसका मतलब यह कि पढ़ने के लिए कहा गया आपसे, आपसे ये नहीं कहा गया कि जैसे मैं कह रहा हूं वैसे बोलो, बल्कि आपको ये कहा गया कि आप पढ़िए। पहली आयत, पहली वही जो आई, आपको पढ़ने के लिए कहा गया और आपने सीधा साधा जवाब दिया। वो सवाल जवाब क्या था? मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, मा आना बेकारी, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं।
बड़ी सीधी सी बात है, सही बुखारी की रिवायत है ये, और बड़ी सीधी सी बात है कि कहा गया पढ़िए और आपने कहा मैं पढ़ा लिखा नहीं, लेकिन फिर भी हमारे बाज भाई ये मानने को तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिरे से ये कहा ही नहीं है कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं। एक मरतबा तकरीर में एक साहब ने कह दिया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या थे, उम्मी कहते तो कोई मसला नहीं था, कह दिया कि जाहिल थे, पब्लिक पूरी की पूरी उनके खिलाफ उठ खड़ी। ये क्या कह दिया, ये अल्लाह के रसूल सल्लम को जाहिल कह दिया। जो एक दूसरे साहब भी उसमें बैठे हुए थे, उन्होंने मामले को समझ लिया, उन्होंने कहा कि नहीं नहीं इन्होंने गलत कह दिया है, अल्लाह के रसूल सल्लम उम्मी थे, जाहिल नहीं थे, क्या थे, उम्मी थे। जो है मामले को इस तरीके से संभाल लिया। कभी भी इस तरह का मसला भी हो जाता है। एक मरतबा किसी साहब ने यह कह दिया कि अल्लाह के रसूल सल्लम ने गधे की सवारी की थी, गधे पे सवार, आपने कई मरतबा किया है, लेकिन अब यहां हिंदुस्तान में गधे की सवारी बहुत मायूब बात यह समझी जाती है कि कोई आदमी गधे पर सवार हो, वो तो लोगों को सजा देने के लिए गधे पर सवार होकर रखे घुमाया जाता है यहां पर, तो वो जहन में रख करके हाँ ये कैसे हो सकता है। तो लोगों ने इतराज किया, तो दूसरे साहब ने कहा नहीं नहीं गधे पर नहीं हिमार पर सवारी की थी, इन्होंने जरा गलत कह दिया उसको। तो मामला इस तरीके से लोग जो है सुलझा लेते हैं, उसी को अरबी में कह करके, अरबी में गधे को हिमार कहा जाता है। जो तो ये मसला बात चल रही थी किसकी, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पहली वही आई वो पहली वही क्या थी, एक तरह यहीं से उसकी शुरुआत, और ये पहला वर्ड है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया मा अना बेकारी, ये अरबी में वो लिखा जाएगा अगर इसको हम कहेंगे कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं। हमने आपसे कहा हमारे बाज भाइयों को ये बात हजम नहीं हुई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा हो कि मैं पढ़ा हुआ आदमी नहीं हूं। वो कहते हैं नहीं नहीं ये माँ निगेटिव के माना में नहीं है, जिसको अरबी में मनफी कहा जाता है, जो भी थोड़ी अरबी पढ़े होंगे वो जानते होंगे कि माँ के अंदर माना अरबी में बहुत होता है, उसमें से एक माना होता है नफी का, निगेटिव का माना होता है। तो उसी लिहाज से ये माना किया जाता है कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं। कहते हैं ये निगेटिव का माना नहीं है, बल्कि ये क्वेश्चन के लिए है, ये सवाल करने के लिए है। यानी आपने पूछा जिब्रील से मा अना बेकार, मैं क्या पढ़ूं, बोलो क्या पढ़वाना चाह रहे हो मुझसे। आप पढ़े होंगे ना भाई दुरुस्त लुगा भी जो पढ़े होंगे, माहाजा माजाली का पढ़े नहीं पढ़े, तो वो किसके लिए होता है, क्वेश्चन, ये वही है। आपने सवाल किया था, आपने इनकार नहीं किया, आपने नफी नहीं किया कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं, आपने ये नहीं कहा, बल्कि आपने सवाल किया था। लेकिन ऐसी बातें वो लोग कहते हैं जिनको अरबी जबान से सही माने में वाकफियत नहीं होती है, क्योंकि ये जो यहां बा देख रहे हैं आप, ये बेकार, ये बा है बा, ये जब ये नफी के लिए आता है तभी यहां पे आता है, ये क्वेश्चन के लिए हो तो ये बा नहीं आता। तो इसीलिए हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह और दूसरे अहले इल्म ने कहा कि ये रिवायतों के लिहाज से भी जहालत है और अरबी जबान के लिहाज से भी जहालत की बात है कि आप कहें कि यहाँ जो माँ है ये क्वेश्चन के लिए है, सवाल के लिए है, नफी के लिए, निगेटिव के माना के लिए नहीं है, ये आप कहें तो बिल्कुल जहालत की बात होगी। सही बात यही है कि आपने क्या जवाब दिया, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, क्योंकि आपने सवाल नहीं किया। एक तो मैंने अरबी के लिहाज से आपको बता दिया, वो सवाल हो ही नहीं सकता वहां पे। दूसरे ये कि इसके बाद फिर ये बात है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ करके
जोर से दबाया, फगतनी फाखदनी वगतनी हत्ता बलगा मिन्नी अलजहदु। ये सही बुखारी की अल्फाज के सही बुखारी की रिवायत के अल्फाज है कि इतना जोर से मुझे पकड़ करके दबाया कि लगता था मेरी जान निकल जाएगी। अल्लाह के रसूल सल्लम यानी मशक्कत परेशानी अपनी इंतहा को पहुंच गई थी। ऐसे ही मौके पर उर्दू में कहा जाता है, लगता है मेरी जान निकल जाएगी। अगर सवाल करना, आपने अगर सवाल किया तो फिर यह बात क्यों होगी, यह मामला क्यों होगा? आगे के बुरे अल्फाज बता रहे हैं कि आपने ये कहा कि मैं पढ़ा हुआ आदमी नहीं हूं। पहली वही जब आपके पास आई गारे हिरा में, तो पहली वही का पहला लफ्ज इकरा और जवाब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, मा अना बिकारेन, मैं तो पढ़ा लिखा नहीं हूं, मैं कैसे पढ़ सकता। इस जवाब के बाद जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ करके जोर से सीने से लगा करके जोर से जो है दबाया, जो अभी मैंने आपको जिक्र किया वो अल्फाज भी आपके सामने बयान किए। उसके बाद फिर छोड़ दिया और फिर कहा, क्या कहा? इक़्रा, फिर वही बात, इक़्रा पढ़िए। दोबारा फिर वही बात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फिर वही जवाब, मैं पढ़ा लिखा, मैं नहीं पढ़ सकता, मेरी मजबूरी है, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं। यही बात, यही वाकया, यही चीज कितनी मर्तबा हुई? 3 मर्तबा हुई। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा इक़्रा, तो आपने पढ़ना शुरू कर दिया। इक़्रा बिस्मे रब्बिकल्लज़ी खलक। ये पहली वही के ताल्लुक से थोड़ी सी बात जो सीरत की किताबों में भी है और हदीस की किताबों में भी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से ये बात गौर करने की जो बात है हमारे लिए, जो पैगाम है उसमें हमारे लिए, क्योंकि हम सीरत इसी मकसद के लिए पढ़ रहे हैं, यही मकसद है हमारा कि हमारी जिंदगी में उसका असर जाहिर हो। ये पैगाम शुरू में ही दे दिया गया था इस दीन के ताल्लुक से, इस नबी के ताल्लुक से, अल्लाह की तरफ से आने वाली वही के ताल्लुक से कि इस उम्मत में किसी के लिए ये गुंजाइश नहीं है कि वो ये कहे कि मा अना बेकारे है या नहीं, बोलिए। हाँ, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं छोड़ा गया और 3 मर्तबा जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जोर जोर से पकड़ करके आपको दबाया और उस वक्त तक नहीं छोड़ा जब तक कि आपने पढ़ना शुरू नहीं कर दिया, तो ये पैगाम था पूरी उम्मत के लिए कि हर एक को पढ़ना है। किसी के लिए ये एक्सक्यूज या ये उज्र कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं, ये इस उम्मत के लिए चलने वाला उज्र नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी अफसोस के साथ आप ये भी कह सकते हैं कि शायद इस उम्मत के सबसे ज्यादा अगर नाखांदगी यानी न पढ़ने वालों की अगर ड्रॉप आउट जिसे कहते हैं, अगर उसकी आप लिस्ट तैयार करना शुरू करेंगे तो शायद इस उम्मत के बच्चे आपको सबसे ज्यादा मिलेंगे पूरी दुनिया में। मैं सिर्फ हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहा हूं, हम तो बात इस वक्त पूरी उम्मत की कर रहे हैं, तो पूरी उम्मत के ताल्लुक से बात कर रहा हूं कि आपको बहुत बड़ी तादाद मिलेगी इस उम्मत में ऐसे लोगों की जो पढ़े लिखे नहीं। हालांकि ये चीज तो रखी ही नहीं गई थी इस दिन में, पहली वही में ही उसको क्लियर कर दिया गया, वाजे कर दिया गया कि ये जवाब किसी से नहीं लिया जाएगा कि मैं पढ़ा लिखा
नहीं। अल्लाह ताला के यहाँ किसी शख्स को इसलिए नहीं माफ़ कर दिया जाएगा कि वो पढ़ा लिखा नहीं, क्योंकि उसने दो गलती की। एक गलती तो नहीं पढ़ा, ये किया, जबकि पढ़ना उसके लिए ज़रूरी था, और दूसरी अमल न करने की। बाज़ लोग दीन इसलिए नहीं हासिल करना चाहते हैं कि अगर जान जाएंगे तो उस पर अमल करना ज़रूरी हो जाएगा। सुने होंगे कभी इस तरह की बात? जब तक नहीं जानते हैं तो कोई मसला नहीं। दीन पर अमल करना किन के लिए ज़रूरी है? जो दीन की तालीम हासिल करते हैं। ये डबल गुनाह में होते हैं। एक तो दीन की तालीम हासिल नहीं कर रहे हो, दीन सीखना नहीं चाह रहे हो, ये खुद भी अपने आप में एक गुनाह। इस उम्मत में ये गुंजाइश कहाँ रखी गई है कि कोई आदमी बगैर सीखे हुए रहे, बगैर इल्म हासिल किए हुए रहे? पहली ही वही में इस चीज को वाज़े कर दिया गया। दूसरा एक बड़ा पैगाम इसके अंदर ये भी है, इस पूरे इसमें, जो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ करके ज़ोर ज़ोर से दबाया, उसमें एक पैगाम ये भी था कि ये इल्म बहुत आसानी से हासिल होने वाला नहीं है, बड़ी परेशानी उठानी पड़ेगी। कितनी भी परेशानी उठानी पड़े, लेकिन परेशानी उठाएंगे तो ये दिल, ये इल्म आ जाएगा। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हालांकि आप जानते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही आसमान से बाद में भी आती रही, और ये परेशानी आपको बाद में नहीं हुई, लेकिन ये शुरुआत थी। इस शुरुआत में आपको ये सब पैगाम दिया गया, आपके वास्ते से आपकी उम्मत को ये पैगाम दिया गया कि आपके रसूल ने पहले वही में ये परेशानी उठाई है। कितनी परेशानी हुई थी, सही बुखारी के जो अल्फाज हैं उसमें ये हैं कि हत्ता बलगा मिन्नी अलजहद, जिसका माना उर्दू में होता है कि ऐसा लगता था, इतनी जोर से दबाया कि लगता था कि मेरी जान निकल जाएगी। तकलीफ उठाई है, परेशानी उठाई है पहली वही के मौके पर। मूसा अलैहिस्सलाम को वही कैसे दी गई थी? तौरात कैसे नाजिल की गई? हाँ, बुला करके तख्ती पे लिखी हुई तौरात दे दी गई उनको, लेके चले आए। कोई परेशानी हुई थी? किसी परेशानी का मामला उनके साथ नहीं हुआ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पहली वही आई है उसमें आपको क्या परेशानी हुई है, वो तो आपके सामने थोड़ा सा हल्का सा मैंने उसका मंजर, उसका सीन जो है आपके सामने जो है पेश किया है। इसके अलावा भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही आती थी तो सहाबा कहते हैं सख्त सर्दी के मौसम में भी आपकी पेशानी पर पसीने आ जाते थे, जो जब वही ख़त्म होती थी। ये भी याद रख लीजिए कि जो चीज़ जितनी आसानी से हासिल हो जाती है उसकी कदर उतनी ही कम हो जाती है, और जो बड़ी परेशानी से चीज़ हासिल होती है उसकी कदर व मंजिलत भी बढ़ जाती है। इंसान की एक फितरत है, ये इंसान का ये मामला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो वही आई है, कुरान जो नाजिल किया गया है, ये वही बड़ी आसानी से नहीं आती थी, बड़ी परेशानी होती थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और पहली वही में तो आपको बहुत परेशानी हुई है, जिसके बारे में मैंने अभी आपके सामने जिक्र किया, और आज का दर्स हमारा वही है कि आप बहुत परेशान हो गए थे। उसमें एक पैगाम ये भी था, इसमें बाद लोगों ने इसको भी ये किया है कि अगर सिखाने के लिए कभी किसी को कुछ सजा भी देनी पड़े तो कोई हर्ज नहीं है। ये आज का जो एक फैशन बन गया है कि मार ही नहीं सकते, अगर
हाथ उठा दिया तो पुलिस में रिपोर्ट भी, उन्हें सिर्फ ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते, वो पुलिस केस भी बन सकता है। इस हद तक बात हो गई दुनिया के अंदर। हाँ, ये गलती हम कह सकते हैं कि बाज मर्तबा लोग बहुत ज्यादा मारते थे। बाप भी जब अपने बेटे को ले आकर के किसी मदरसे में एडमिशन दिलाता था तो ये कह करके वहां से आता था कि चमड़ी तुम्हारी है, हड्डी हमारी है बस। यानी ये पूरा चमड़ा भी छिल जाए तो कोई बात नहीं है, अब बिल्कुल तुम्हारे हवाले है। ऐसे हवाले करके आते थे जैसे बकरे को किसी कसाई के यहां छोड़ करके आए। और बच्चों का मामला भी वैसे ही होता था कि मदरसा जब जाते थे तो ऐसे जैसे किसी जानवर को कुर्बानी करने के लिए कोई लेके जा रहा हो, रोते हुए गोद में उठा करके ले आके मदरसे में छोड़ गए। जैसे ही छुट्टी की घंटी बजती वैसे ही दौड़ के भागते थे वहां से, जैसे किस जेल से अभी छूटे हुए हूं। वो चीज भी गलत थी, इसमें कोई शुबा नहीं है, हम उसकी भी ताइद नहीं करते, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग पढ़ नहीं पाए हैं। ड्रॉप आउट का बहुत सारा मामला उसी की वजह से हुआ कि लोग सजाएं भी गलत अंदाज से देते थे। और इस पहली वही में ये भी एक पैगाम है कि अगर मारें भी, सजा भी दें तो बहुत ज्यादा नहीं होनी चाहिए। बहुत अगर मारें तो कितनी मरतबा, उसमें तीन ही का जिक्र है ना, तो तीन मरतबा बस। और सजा भी ऐसी जिसमें कोई जख्म वगैरह नहीं होना चाहिए, बस इतनी जो है सजा थी। बच्चों को मुतमईन करने के लिए, अपने आप को मुतमईन करने के लिए, न जाने क्या क्या लोगों ने हदीसें रिवायतें बिगड़ी उसके बारे में कि परेशान मत होना, जहां जहां उस्ताद की छड़ी लगी होगी, छड़ी समझते हैं ना, यानी स्टिक, जहां जहां लगी होगी कल क्यामत के दिन ये सब चमकेगा जो है। यानी क्यामत के दिन भी बेइज्जती रखी है कि बहुत मार खाया है ये जो है पढ़ाई में, जो वो कोई इज्जत की बात है ये कोई, हाँ आप सोच सकते हैं ना कि जो है ये कोई इज्जत की बात तो है नहीं। लेकिन ये मशहूर किए हुए हैं लोग, ये बात लोगों में मशहूर है। जो बात हमको पहली वही से समझ में आती है सिर्फ इतनी बात है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तीन मर्तबा जिब्रील अलैहि सलाम ने पकड़ करके अच्छा जोर जोर से जो है दबाया, जिसमें आपको बड़ी परेशानी हुई। उसके बाद आपने पढ़ना शुरू कर दिया, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक। ये पहली वही थी। इस वही के बाद जिब्रील अलैहि सलाम जब वापस गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत क्या रही होगी, मैंने आपसे कहा आप अंदाजा कर सकते हैं। तन्हाई, ये पूरा मामला, वहां से आप भागे भागे अपने घर आए, अपनी बीवी से कहा जम मेलूनी जम मेलूनी जम मेलूनी, इतना डर गए हैं, कहा कि जल्दी से मुझे चारपाई पे लेट रहे हैं, कहा कि जल्दी से मुझे चादर उठा दो। उसके बाद क्या हुआ, आपकी इस परेशानी को आपकी बीवी ने किस तरह से हल्का किया है और कैसे उसे वो शेयर करती हैं, उसमें शौहर और बीवी की आपस की जो जिंदगी इज्तिवाजी जिंदगी होती है उसका भी एक नक्शा। इतनी चीज़ों के लिए आपको एक हफ्ते का इंतज़ार करना होगा। एक हफ्ते के बाद इंशाअल्लाह ये चीज़ें लेकर के फिर हम आपके सामने हाजिर होंगे, उसके लिए आपको एक हफ्ते का इंतज़ार करना होगा। कोई सवाल हो तो आप सवाल कर सकते हैं।